हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे ही होंगे। निधि जल्दी कुकिंग में आप सबका फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इस समय मार्केट में आंवला खूब आ रहा है और काफ़ी सस्ता भी है। तो फ्रेंड्स, आज आंवले से एक खट्टी मीठी चटनी बनाएंगे जिसको आंवले का छुंदा भी कहते हैं। तो चलिए बनाते हैं। ये मैंने 250 ग्राम आंवला लिया हुआ है, अच्छे से इसको धुल लिया है। अब इसको स्टीम करते हैं। तो चलिए देखिए कि मैंने स्टीम करने का जुगाड़ बनाया है। ये भगोना लिया और इसमें पानी लिया है और इसमें डालेंगे 1 चम्मच विनेगर, एक छेद वाली ये प्लेट लेंगे और इसमें रख देंगे विनेगर। आंवला हम बॉयल नहीं करेंगे, स्टीम करेंगे। ये ऐसे, और इसके बाद एक प्लेट से ढक देंगे। इसको ओनली 5 मिनट हमको स्टीम करना है। 6 मिनट हो गए समथिंग। ये देखिए आंवले हमारे 50% बॉयल हो गए। इनको निकाल के रखते हैं। अब हम इनको ठंडा हो जाने देंगे। इसके बाद जब ठंडे हो जाएंगे तो इनको कद्दूकस करेंगे। ये मैंने आंवले ठंडे हो गए। ये मैंने एक कद्दूकस लिया है। देखिए ऐसे कद्दूकस करेंगे। और ये बीज जो बच जाएगा इसको हम हटा देंगे। ऐसे ये देखिए ऐसे सारे कर लेंगे। ये मैंने कद्दूकस कर लिया आंवला। एक पैन लिया है, गैस को ऑन किया, ऐसे डालेंगे इसमें। ये गैस की फ्लेम को मीडियम स्लो रखेंगे। अब ये जितना आंवला था उतना ही हमको गुड़ लेना है। मैंने 250 ग्राम गुड़ लिया है। अब इसको आराम से धीरे धीरे गुड़ को मेल्ट होने देंगे। ऐसे ये गुड़ अपने आप मेल्ट हो जाएगा। ये गुड़ हमारा मेल्ट हो गया है। अब इसमें डालेंगे मसाले। ये मैंने काली मिर्च ली है, ये काला नमक, ये दालचीनी का एक टुकड़ा बड़ा, ये कश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी और ये जिंजर पाउडर। अब इनको डाल देंगे। फिर से इसको चलाएंगे। ये देखिए आंवला हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये सर्दियों में लगभग सभी को बनाना चाहिए। इससे खांसी जुकाम कवर रहता है। ये देखिए अब इसको फिर से पकने देते हैं। अब मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। अब इसको देखिए ये सारा पानी इसका ख़त्म हो गया। अब ये दालचीनी का टुकड़ा ये हम हटा देंगे और इसमें नींबू, इतना नींबू डालेंगे। फिर से इसको चलाएंगे। ये देखिए इसकी खुशबू भी बहुत ही मस्त है। ये आंवले का छुंदा बनकर रेडी है। मेरी ये रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो आप लोग भी ट्राई करिएगा। नेक्स्ट रेसिपी के साथ मैं फिर मिलती हूँ। तब तक के लिए बाय।